तो नमस्कार दोस्तों, हम आ चुके हैं लेटे हुए हनुमान जी मंदिर और आज 23 अगस्त और यहाँ की जल स्तर की बात करें, चलिए आपको भी दिखाते हैं। देखिए देखिए यहाँ का जल स्तर 2 स्टेप और नीचे चला गया है। जैसा कि हम लोग देख सकते हैं, जितने भी क्रिएटर यहाँ का अपडेट डाल रहे थे कि जल स्तर बहुत जल्दी बढ़ने वाला है, लेकिन आज की अपडेट 23 अगस्त की अपडेट ये है कि 2 स्टेयर नीचे चली गई है माँ गंगा और बारिश यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। तो क्या लगता है गाइस कि आज माँ गंगा स्नान करा पाएंगे लेटे हनुमान जी को नहीं? कमेंट बॉक्स में बताइए और एक बार बोलिए प्यार से जय श्री राम।